हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बुलेट गुरु। मेरा नाम जितेंद्र और आज हम रिव्यू करने वाले हैं एक और न्यू एग्जॉस्ट जो कि आप लोगों ने ऑनलाइन जरूर देखा होगा। तो पहले मैं दिखाता हूं आपको एग्जॉस्ट, फिर बात करते हैं। तो ये है वो एग्जॉस्ट जो कि है कोबरा ग्लोब कंपनी का। एंड ग्लोब कंपनी की बहुत बड़ी रेंज है साइलेंसर की। तो आपने ऑनलाइन जब आपने सर्च किया होगा एग्जॉस्ट को तो ये आपको जरूर दिखे होंगे ग्लोब के डिफरेंट रेंज। तो ये साइलेंसर साइज में छोटा है मगर है बहुत ही ज्यादा बड़ा धमाका। तो आप लोगों को बहुत पसंद आने वाला है एंड इसका हम करेंगे फुल रिव्यू, फुल डिटेल में आपको इसको बताने वाला हूं। प्राइस, कहां से आप बाय कर सकते हैं, साउंड टेस्ट भी करने वाले हैं। तो मेक श्योर इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए देखते हैं। इस साइलेंसर का साउंड सुनाने से पहले, फिट करने से पहले, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, बिकॉज यहाँ मिलेंगी बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग्स आप तक पहुंच सके। तो नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएगा और चलिए इसको फिट करते हैं। तो हम करने वाले इसको फिट एंड इसके साथ में मैक्सिमम आइटम्स आता है। जैसे स्लीव है, इंपॉर्टेंट आइटम होता है। अगर आप स्लीव अच्छा नहीं लगाते हैं तो झंझन की आवाज आती है इस बैंड टाइप और इसके जॉइंट से। तो वो है इसका क्लैंप आते हैं, 2 क्लैंप्स के साथ में आते हैं। सारे एसेसरीज आपको मैक्सिमम मिल जाती है इसके साथ में, नट बोल्ट सब कुछ। तो अब इसको फिट करता हूँ एंड फिर सुनाते हैं आपको साउंड और बाकी डिटेल्स। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये फिट हो चुका है एंड अब मैं सुनाता हूँ साउंड। एंड बहुत इजी था फिट करना। जितने भी बोल्ट्स, नट और क्लैम्प्स हैं, जितने भी चाहिए वो आपको इजीली एक बॉक्स में मिल जाते हैं। तो आप घर में भी इसको विद इन 5 to 10 मिनट्स में आप उसको इजीली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए मैं सुनाता हूँ इसका साउंड। आई होप आपको इसका साउंड टेस्ट और जो रनिंग टेस्ट मैंने किया वो दोनों ही पसंद आया होगा। रनिंग टेस्ट में आपने देखा होगा जो बैसी और थंब साउंड है वो कंटिन्यूस बन रहा है, डिस्ट्रॉय नहीं हुआ। मैंने फर्स्ट, सेकंड, थर्ड गाड़ी तक चलाई है, गेयर तक चलाया एंड उसको जो डिस्ट्रॉय साउंड जो हो जाती है ना आफ्टर सम स्पीड, वो इसमें नहीं लगा मुझे। तो सो फार जो सिरामिक वूल जो अंदर डाला हुआ है साइलेंसर के वो थोड़ा अच्छी क्वालिटी का यूज किया हुआ है, जिसकी वजह से साउंड जो है वो डिस्ट्रॉय नहीं हो रहा। एंड अच्छा इंसुलेटर का भी काम कर रहा है, जिसकी वजह से आप देख रहे हैं मैं हाथ लगा रहा हूँ तो वहां पे गर्म नहीं हो रहा है। तो वो भी एक अच्छी चीज है। अब बात करते हैं आउटर के बारे में। तो आउटर में अगर आप देखेंगे तो क्रोम की जो क्वालिटी है अच्छी लग रही है, ठीक है। एंड अच्छी थिकनेस, क्रोम की जो थिकनेस है वो अच्छी मेंटेन की हुई है। ऊपर एक ग्लोब का लोगो लगा रखा है। यहाँ पर आप देखेंगे टिप जो है वो थोड़ा ब्लैक टच दे रखा है। डिफरेंट कलर्स भी अवेलेबल हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर दूंगा वहाँ उसके लिंक। अगर हम बात करें प्राइसिंग की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है एग्जॉस्ट में और बजट के लिए भी, पॉकेट फ्रेंडली भी होना चाहिए, तो 2800 का कॉस्ट है इसका। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर देखिए, वहां आपको मैक्सिमम डिटेल दे दूंगा। एंड क्लैंप और एसेसरीज सभी साथ में आते हैं। उसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है, जो कि मैंने लास्ट 3 डेज से मैं टेस्ट कर रहा हूँ इसके साइलेंसर को चला के अपनी गाड़ी फिट करके। एंड अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। जो परफॉर्मेंस पे इफेक्ट नहीं है, माइलेज पे इफेक्ट नहीं है, ठीक है। एवरेज भी अच्छी दे रही है, तो कोई भी प्रॉब्लम मुझे फील नहीं हुई। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा, मैं जरूर आंसर करूंगा। एंड ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिए और ख्याल रखिए, ध्यान रखिए और देखते रहिए बुलेट गुरु। कोई भी क्वेश्चन है, अगेन बोल रहा हूँ, पूछते रहिएगा और वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करना है। बाय।